यूपी 62 222 002। मोबाइल नंबर 91 40 48 21 04, 99 35 67 37 44, 93 365 24 24 4। आज हम लोग बुखार, खांसी, कोरोना, नाक बहना, इन्फ्लुएंजा बुखार के बारे में बात कर रहे हैं। कोरोना के लिए ज़्यादा धूप लगने से या मौसम बदलने से सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार के लिए सबसे अच्छी दवा है चाइना R30। दूसरी दवा है रस्टॉक्स 200। चाइना R30 और रस्टॉक्स बारी बारी आधा आधा घंटे पे 5 बूंद 1 गिलास पानी में डाल के पीने से, बॉयल्ड गुनगुना पानी में, बुखार एक ही दिन में, सिर दर्द, जाड़ा, खांसी, बुखार, नाक बहना ठीक होने लगता है। एक दिन खाना 24 घंटा न खाए, दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला ले। इससे धीरे धीरे खांसी, बुखार, जाड़ा, सिर दर्द सब रोग में तुरंत आराम मिलने लगता है। दूसरी दवा है ब्राइनिया 200। बदन दर्द, जाड़ा, बुखार, खांसी, प्यास ज़्यादा लगे तो ब्राइनिया 200 और यूक्टोरियम पर्फ 30 बारी बारी आधा आधा घंटा पे लेने से बहुत जल्दी बुखार में आराम हो जाता है, बदन दर्द भी ठीक हो जाता है। इसके अलावा फेरम फास 6x और काली म्योर 6x। फेरम फास 6x 2 टैबलेट और काली म्योर 6x 2 टैबलेट बड़े लोगों के लिए, छोटे लोगों के लिए 1 टैबलेट पानी बॉयल्ड गुनगुना में डाल के पीने से, 1 कप में डाल के पीने से काफ़ी जल्दी आराम हो जाता है। अगर सिर में भारीपन है और बुखार उतर नहीं रहा है, सब दवा फेल हो जाती है, तो सिर में भारीपन, कंजेस्टिव हेडेक, स्लीपलेसनेस, शिवरिंग, अनिद्रा और कपकपी बनी रहती है, कमजोरी लगती है, और जलसीमियम 30 पोटेंसी की दवा 5 बूंद 1 कप बॉयल्ड गुनगुना पानी में डाल के पीने से बुखार उतरने लगता है। और 24 घंटा दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला लें। उसमें रिक्वेक का R1 और R24, R49, R9 भी लेने से, R3, R8 लेने से भी बुखार उतरने लगता है। और एक दिन खाना बंद कर दे, दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला। कोरोना में बुखार अगर तेज़ है
102 के ऊपर, तो एकोनाइट 30 और बेलाडोना 200 बारी बारी लेने से बुखार उतर जाता है और खांसी, जाड़ा, सिर में दर्द वगैरह सब में आराम मिलने लगता है। धन्यवाद।